हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हम आपको नेचर्स एसेंस का गोल्ड फेशियल का डेमो बताएंगे कि आप उसे घर पे कैसे कर सकते हैं इजीली। और फ्रेंड्स, ये फेशियल किट बहुत ही अच्छा है और इससे हमारी स्किन पर कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। और ये हमने जो लिया है ये 5 स्टेप में दिया हुआ है और ये बड़ा वाला पैकेट लिया है। और आप चाहें तो इसका मीडियम साइज वाला या स्मॉल भी ले सकते हैं। ये वैसे ही ट्यूब में भी आता है और गोल्ड डिब्बे में भी आता है, तो आप कोई सा भी ले सकते हैं, दोनों में सेम क्वालिटी आती है। और यहाँ हम इनके बालों में बेल्ट लगा लेंगे ताकि नैपकिन लगा के बेल्ट लगा लेंगे ताकि फेशियल करते वक्त ये खुले ना बार बार। और सबसे पहले हमें इनका फेस क्लीन करना है। फ्रेंड्स, क्लीन करने के बाद आपको उनके फेस पे क्लीजिंग करना है जो कि क्रीमी फॉर्म में दिया हुआ है। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, इससे हमारी स्किन पे कोई इचिंग और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। इससे हम नॉर्मल स्किन, ऑयली स्किन, कॉम्बिनेशन स्किन और ड्राई स्किन पे कर सकते हैं। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। और फ्रेंड्स, क्लीजिंग की क्वालिटी भी बहुत अच्छी दी हुई है, इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी है। इसमें छोटे छोटे बारीक से गोल्ड के सिमर दिया हुआ है जो कि हमारी स्किन को और ज़्यादा स्किन को ब्राइट और ग्लो देता है। तो सबसे पहले हम इनके फेस पे ये क्लीजिंग करेंगे और आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी कितनी अच्छी है, कितनी शाइन आ रही है मेरे हैंड्स पे। और इसे हम हल्के हाथ से करेंगे, कुछ हल्के हाथ से कुछ स्टेप करते हुए और गोल गोल राउंड बनाते इसे क्लीन करेंगे। तो इसे हम क्लीजिंग को 2 मिनट कर लेते हैं और इसके बाद आपको बताते हैं कि आपको आगे क्या करना है। क्लीजिंग हमारा हो गया है। अब हम इनके फेस को क्लीन कर लेंगे नॉर्मल वाटर से। सबसे पहले आइज से क्लीन करेंगे ताकि आइज में कुछ भी प्रोडक्ट हमारा जाए ना। और इस तरह से हमें बीच बीच में स्पंज को वॉश करते हुए फेस को क्लीन करना है, इस तरह से फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, और माउथ में भी प्रोडक्ट नहीं जाना चाहिए हमारा। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से। आप चाहे तो नेक पे भी कर सकते हैं। हम जब भी फेशियल करते हैं तो नेक और बैक का भी पूरा ध्यान रखते हैं और कि हमारा प्रोडक्ट नेक और बैक पे भी जाए और उनकी नेक की भी क्लीनिंग हो। तो इसके बाद हम ये फेस क्लीन करने के बाद स्पंज से क्लीन करने के बाद स्क्रब करेंगे। स्क्रब आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लिटर है इसमें, कितनी अच्छी शाइन है, कितना स्मूथ क्रीम फॉर्म में दिया हुआ है, खुशबू भी बहुत अच्छी है। तो इसके बाद हम ये स्क्रब कर लेंगे, पूरे फेस पे स्क्रब को फैला लेंगे अच्छे से और हल्के हाथ से नोच और फोrehead पे, चिन पे प्रेशर लगाते हुए। और चिक पे हम प्रेशर ज़्यादा नहीं लगाएंगे, इस तरह से। और देख सकते हैं कितनी शाइन है इसमें। और फेस पे हम अच्छे से स्क्रब करेंगे ताकि हमारी जितनी भी डेड स्किन है वो रिमूव हो जाए। और इसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे। तो सबसे पहले हम स्क्रब कर लेते हैं, स्क्रब को पूरे फेस पे फैला लेते हैं। उसे हम 5 से 7 मिनट स्क्रब कर लेते हैं फ्रेंड्स। चलिए, तो स्क्रब हम कंप्लीट कर लेते हैं। पहले कुछ स्टेप फॉलो करते हुए स्क्रब करते जाएंगे, बीच बीच में पानी का हाथ लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से करना है आपको, नोच पे और फोrehead पे उसका प्रेशर लगाते हुए। और चिक पे हमें कम प्रेशर लगाना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना ताकि हमारा स्क्रब फेस पे चुभने लग जाए, इस तरह से। स्टेप हमें स्लो मोशन में करने हैं, बहुत फास्ट नहीं करने हैं। हमने यहाँ थोड़ा वीडियो को फास्ट कर रखा है इसलिए आपको लग रहा होगा हम फास्ट कर रहे हैं, बट हमें स्लो मोशन में करने हैं, बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं करना है। तो हमारे 5-7 मिनट हो गए हैं। स्क्रब को भी हमने अच्छे से पूरे फेस पे स्क्रबिंग कर ली है। तो हम इनका स्क्रब क्लीन कर लेते हैं। सबसे पहले ऐसे हटाएंगे और स्पंज को वॉश करते हुए बार बार फेस को क्लीन कर लेंगे, इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से।
देखिए फ्रेंड्स, हमने इनका फेस क्लीन कर लिया। एक बार साफ़ वाटर से और क्लीन कर लेंगे और इसके बाद हम जो स्टेप है वो करेंगे। नेक्स्ट स्टेप, सबसे पहले हमारे फेस पे कुछ भी है ब्लैकेट्स वगैरह जैसे कि वाइटर्स वगैरह, तो हम उसको रिमूव कर लेंगे स्क्रब के बाद, ताकि हमारे जो पोर्स खुल गए हैं उनसे ब्लैकेट्स निकाल लेंगे। हल्का सा नोज गिल्ली कर लेंगे। इस तरह से हम वाइटर्स और ब्लैकेट्स रिमूव कर लेंगे इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, नोज पे हमारे सबसे ज़्यादा ब्लैकेट्स हुए होते हैं, तो नोज पे हमें ध्यान से क्लीन करने होते हैं। बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना ताकि हमारे फेस पे निशान आ जाए। हमें बहुत हल्के हाथ से करना है इस तरह से। और हमें फेस पे चिक पे करते वक्त यह ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना। किसी के क्लाइंट के हो तो वो बोल रहे हो तो हल्के हाथ से निकालना है। यदि हम चिक पे ज़्यादा प्रेशर लगाते हैं तो हमारे गड्ढा हो जाता है और फिर हमें प्रॉब्लम होती है। तो चिक पे हम अवॉइड करेंगे कि हम ब्लैकेट रिमूवर का कम इस्तेमाल करें। अब इसके बाद हम जो स्टेप 3 लेंगे और फेस पे इस तरह से हम ये क्रीम लगा लेंगे पूरे फेस पे, और क्रीम से हम पूरे फेस पे मसाज करेंगे ताकि हमारे जो भी पॉइंट्स हैं वो दबा सकें और हमारा जो भी क्लाइंट है वो रिलैक्स हो सके। देख सकते हैं हम क्रीम की क्वालिटी कितनी अच्छी है, कितनी अच्छी शाइन है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लिटर आ रहा है इसमें। और जब हमारी मसाज कंप्लीट हो जाएगी तो हमारे फेस पे ग्लो शाइन आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने जहाँ जहाँ लगाया वहाँ पे कितना अच्छा ग्लो आ गया था। इस तरह से हमें कुछ स्टेप फॉलो करते हुए 10 मिनट तक हमें क्रीम की मसाज करनी है। उसके बाद हमें नेक्स्ट स्टेप शुरू करना है। इस तरह से हम 10 मिनट तक हमारे पूरे फेस पे मसाज कर लेंगे, गोल गोल राउंड बनाते हुए, कुछ स्टेप फॉलो करते हुए। और थोड़ा सा हम यहाँ पे जहाँ पे भी हमारे पॉइंट्स हैं वहाँ उन पॉइंट्स को दबाते हुए मसाज करेंगे ताकि हमारे जिन पे भी हम मसाज कर रहे हैं क्लाइंट्स पे वो रिलैक्स हो सके। इस तरह से हम मसाज करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, आप वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आपको भी स्टेप के बारे में पता चल सके। इस तरह से 10 मिनट हमारे हो गए। क्रीम हमारे फेस पे ऑब्जर्व हो गई है और अब हम इस क्रीम को रिमूव नहीं करेंगे और इसके ऊपर ही स्टेप 4 जो कि जेल दिया हुआ है उससे मसाज करेंगे। हमें सबसे पहले क्रीम करना है, उसके बाद ही जेल करना है। डायरेक्ट जेल अप्लाई नहीं करना है वरना हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा सिमर आ जाएगा। तो हमें स्टेप 4 लेना है और क्रीम के ऊपर ही से अप्लाई करके मसाज करनी है। 10 मिनट हमें क्रीम करना है, उसके बाद 5-6 मिनट हमें क्रीम से मसाज करना है। आप चाहे तो 5-7 मिनट और एक्स्ट्रा मसाज कर सकते हैं। यदि आपका क्लाइंट बोल रहा है कि उसे मसाज कम लग रही है तो आप मसाज और दे सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ हम फेस पे कर रहे हैं। यदि आप नेक पे साथ में कर रहे हैं तो थोड़ा टाइम बढ़ा दें, क्योंकि हम जब मसाज करते हैं तो नेक पे और बैक पे भी करते हैं, क्योंकि हमारे क्लाइंट रिलैक्स अच्छे से हो सके। इस तरह से मसाज करेंगे लिप्स के अराउंड। स्टेप फॉलो करते हुए नोज पे अच्छे से क्लीन करेंगे, आइज पे, फोरहेड पे भी मसाज करेंगे इस तरह से हमारे फोरहेड पे। और ये हमने 7-8 मिनट हमने जेल से भी मसाज कर लिए, क्रीम के ऊपर ही जेल लगा के, और इससे अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया हमने। हमारा सारा क्रीम और जेल ऑब्जर्व हो गया है फेस पे। अब इसे हम स्पंज से क्लीन कर लेंगे इस तरह से। आइज़ के पास से क्लीन करते वक्त बहुत ध्यान से करेंगे कि ताकि उनके आइज़ में क्रीम ना जाए, इस बात का ध्यान रखेंगे। पहले सबसे पहले क्लीन स्पंज से आइज़ क्लीन करेंगे, फिर पूरे फेस को क्लीन करेंगे हम इस तरह से। देखिए फ्रेंड्स, फेस को हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है। इसके बाद स्टेप 5
लगाएंगे इनके फेस पे, जो कि पैक दिया हुआ है फेस पैक, और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। और ये हम पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे इस तरह से। अच्छे से पैक थोड़ा थिक लगाएंगे। यदि पैक हमारा टाइट हो गया है तो इसमें हम रोज़ वाटर ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो कोई भी जूस ऐड कर सकते हैं जो आपको फेस को सूट करता है। यदि आप घर पे फेशियल कर रहे हैं तो एप्पल जूस ले सकते हैं और संतरा का जूस ले सकते हैं, ताकि हमारे फेस पे और अच्छा रिजल्ट आए। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ हमने पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया है पैक कंप्लीट अच्छे से पूरे फेस पे लगने के बाद आप इनके आंखों पे आईपैड या कुकुम्बर स्लाइस लगा के छोड़ सकते हैं, ताकि इनके आंखों पे अच्छे से कूलिंग हो सके और ये अच्छे से रिलैक्स हो सके। फ्रेंड्स, इसको हम 15 मिनट छोड़ देंगे फेस पे। ड्राई होने के बाद इसे हम क्लीन कर लेंगे। तो 20-15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, 15-20 मिनट के लिए। अब इनका फेस ड्राई हो चुका है। इसे हम पानी या रोज़ वाटर की हेल्प से क्लीन कर लेंगे। सबसे पहले हम इनके फेस पे गीले वाटर से हल्के से हाथ में पानी लेते हुए पूरे फेस पे मसाज करेंगे थोड़ा सा 1 मिनट के लिए। और इस तरह से हम पूरे फेस पे इसे गीला कर लेंगे पैक को, ताकि हमें निकालते वक्त हमारी स्किन में कोई भी खिंचावट ना हो। इस तरह से यदि हम इसे ड्राई रिमूव करेंगे तो हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा खिंचावट होगी, तो इसे हम थोड़ा गीला कर लेंगे इस तरह से पानी से। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से पैक रिमूव करने के बाद हम इनके फेस पे सीरम लगा लेंगे। आप कोई सा भी सीरम लगा सकते हैं या नॉर्मल क्रीम लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये वाला फेशियल आप कोई भी स्किन पे यूज कर सकते हैं, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। इस फेशियल में आपको कोई इचिंग नहीं होगी और ये नॉर्मल स्किन, कॉम्बिनेशन स्किन, ड्राई स्किन, ऑयली स्किन सबके लिए सूटेबल है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। और आप इसे आपकी यदि सेंसिटिव स्किन है तो आप जब भी करें तो इसको अपने फेस पे थोड़े से पेच पे थोड़ा सा टेस्ट कर लें, ताकि आपके पूरे फेस पे कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो। और एक्ने स्किन पे जब भी आप करते हैं तो थोड़ा एलोवेरा जेल का यूज कर लें। स्क्रब करने के बाद आप एलोवेरा जेल से मसाज करें, फिर हल्का क्रीम से मसाज करें, फिर पैक लगा लें। तो फ्रेंड्स, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन उसे दबा लें, ताकि आपको मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। बाय फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।